बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस ने पंजाब में बैनुल-अक़वामी सरहद से अंदरून 8 किलोमीटर हिंदुस्तानी इलाके में पाकिस्तान ड्रोन से गिराए गए असलाह गोला बारूद की खेप जब्त की है। एक सीनियर अहदेदार ने यह बात बताई है। बीएसएफ जवानों को मंगल की रात लगभग 11:50 पर जिला गढ़वासपुर के मौजा ऊंचा टकला में पाकिस्तान की तरफ से आ रहे ड्रोन की आवाज सुनाई थी। बीएसएफ जवानों ने ड्रोन की आवाज सुनाई देते ही इसकी सिमत 17 राउंड फायरिंग करती है। इलाके की तलाशी लेने पर खेत में एक पैकेट मिला जिसमें 4 चीनी 8 मैगजीन साख्ता पिस्तौल और 9 mm के 47 कारतूस बरामद हुए हैं।